नमस्कार दोस्तों, फिर से आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक काढ़ा रेसिपी लाई हूँ। इस काढ़े को पीने से आपकी कई बीमारियाँ ठीक होती हैं। आज बदलते हुए मौसम में गले में दर्द हो, बुखार हो, ये सब बीमारियों को ठीक करता है। आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई करिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले हमने ये थोड़े से तुलसी जी के पत्ते लिए हैं, थोड़े से ग्रीन वाले लिए हैं, थोड़ा सा हमें श्यामा तुलसी जी के पत्ते लिए हैं और थोड़े से यहाँ मैंने काली मिर्च लिए हैं और एक अदरक का टुकड़ा लिया है और ये 4 मैंने लौंग लिए हैं और 2 बड़ी इलायची लिए हैं। इनको हमें छीलकर कूट के डालना है। दालचीनी का टुकड़ा लिया है और 2 छोटी इलायची लिए हैं और एक आधी टीस्पून हमने चीनी लिए। ये अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, अगर आपको थोड़ा सा कड़वा लगे, नहीं तो कोई इसका यूज नहीं है। यहाँ मैं इन मोटी मोटी चीज़ों को कूट लूँगी। इसको हमें अदरक को घिस लेना है और यहाँ इनको हमें पत्तियों को ऐसे ही डाल देना है। इन सब चीज़ों को मैं उठाकर एक इमाम दस्ते में, आप मिक्सी के जार में भी पी सकते हैं या एक इमाम दस्ते में इन्हें हल्का सा दरदरा कूट सकते हैं। और जहाँ मैंने यहाँ पे अदरक का टुकड़ा डाला, आप इसकी जगह अगर आपके पास अदरक नहीं है तो आप यहाँ सॉल्ट पाउडर डाल सकते हैं। सॉल्ट पाउडर आपको परचून की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। गैस पे मैंने छोटा सा भगोना रखा है, इसमें मैं 1.5 गिलास पानी डाल दे रही हूँ। 1.5 गिलास के यानी हमने ये 3 कप पानी डाला है और 3 कप पानी में से 2 कप पानी रह जाएगा जब तक हमें इस काढ़े को उबालना है। तो अब ये जो मैंने मसाले कूटे थे, इन सब चीज़ों को आप छिलको सहित ही कूटना है। इस सब का भी फ्लेवर आता है। इन सब चीज़ों को मैं इसमें डाल दूँगी। तुलसी जी के पत्ते और अदरक को घिस लिया था कद्दूकस में, इन सबको भी हमें डाल देना है। आप सबको पता है कि तुलसी जी के पत्तों से गला तो ठीक होता ही है और ये बुखार बहुत जल्दी ठीक होता है। आप थोड़े थोड़े टाइम बाद इसको लेते रहिएगा। आधा घंटे में आपको बहुत फ़र्क दिखाई देगा। और गले में दर्द है या गले में कफ जमा हो जाता है कई बार, इन सब चीज़ों से बहुत आराम आएगा। इसे मैंने तेज़ आंच पे ही उबालना है और अगर आपका मन है तो आप पहले भी चीनी डाल सकते हैं। अगर आपको स्वाद अच्छा नहीं लगे, नहीं तो स्वाद बहुत अच्छा लगता है, और नहीं तो आप थोड़ी सी चीनी आधे कप में डालिएगा और साथ के साथ उसे मिला के, और आपको गरम गरम ही इसको पीना है, घूंट भर भर के। अब इसको मैं उबाल लेती हूँ। पानी में उबाल आ चुका है, इसको ये ऊपर निकल जाता है। इसको हमें मीडियम गैस पे ही उबालना है धीरे करके। और इसको जब तक उबालना है जब तक आपको मैंने बताया है 3 कप में से आपका 2 कप पानी रह जाना चाहिए। इतनी देर हमें इसे उबाल लेना है। आधी टीस्पून चीनी ली थी, इसको मैं डाल दे रही हूँ। अगर आप चाहें तो पहले भी डाल सकते हैं और नहीं तो आप बाद में भी डाल के पी सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से चीनी हमारी पानी में घुल जाएगी। दोस्तों, काढ़े को बनाना कितना आसान है। आप बिना दवाई के खाए बिना भी बीमारियों को ठीक कर सकते हैं। हर रोज़ आपको इस काढ़े को ताज़ा ही उबालना है। पूरे दिन में एक साथ उबाल के रख सकते हैं। इसे मैं पीने का तरीका बताती हूँ आपको कैसे पीना है। आप एक छोटे से आधे कप में थोड़ी सी चीनी मिलाकर आपको दिन में 5 से 6 बार पीना है। और पहले दिन आपको 5 से 6 बार पीना है। उसके बाद आप इसका टाइम बढ़ा सकते हैं, फिर 3 बार, 4 बार या 3 बार ले सकते हैं। इस तरह से आपको यूज करना है और इसे लगातार 4-5 दिनों तक पीना है। और आप देखिएगा आपके बुखार है, गला, जुकाम, इन सब में आपको बहुत जल्दी आराम देगा। इसको आप पीते समय बिल्कुल चाय की तरह गर्म पीना है। इसको बिल्कुल ठंडा करके नहीं पीना है, इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। देखा दोस्तों, काढ़ा बनाना कितना आसान है और आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। आपको वीडियो बहुत पसंद आएगा।